दुर्गा जी, आपका कॉल आया है। हेलो मिस दुर्गा, प्लीज पिकअप द कॉल। दुर्गा जी, आप कहाँ पे हो? किसी ने आपको दिल से याद किया है, प्लीज जल्द से जल्द उनका फोन उठाए। हेलो मिस दुर्गा, आपका फोन तब से बज रहा है, अभी तक आपने अपना फोन उठाया नहीं। मिस दुर्गा, प्लीज जल्द से जल्द अपना फोन उठाए, वरना फोन कट जाएगा, प्लीज।